देखिए दोस्तों, रोलर के टायर के अंदर से पंचर होने के बाद पानी निकालना पड़ता है। कैसे पानी निकल रहा है इस टायर में से देखिए। ट्यूबलेस टायर होता है, इसमें पानी आता है 240 लीटर के करीब। देखिए पानी निकल रहा है। अभी ये टायर पंचर हो गया था हमारा, इसमें कट लग गया था। देखिए इधर ये रहा कट, इसलिए अब इसको पिंचर निकालने के लिए इसमें गेटिस लगाएंगे, हम पेच लगाएंगे 7 नंबर वाला बड़ा वाला पेच। ये अपना रोलर खड़ा है, इसका ये वाला व्हील पिंचर हो गया था। देखिए पानी निकल रहा है। इस पानी को पूरा निकालने के बाद इसकी पिंचर निकाली जाएगी। एक बहुत ध्यान रखने योग्य बात है, पानी निकाल के ही पिंचर निकालें। अगर ट्यूबलेस टायर हो तो, आपके पास ट्यूब की व्यवस्था हो तो भी पानी निकालना पड़ेगा और पिंचर निकालने में भी पड़ेगी। फिर ट्यूब में वापस पानी डालना पड़ता है। इससे रोलर का बैलेंस बना रहता है, टायर से चलता है। धन्यवाद दोस्तों।